एंड वेलकम टू बॉलीवुड क्रंच, जहां आपको मिलेगा एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का पूरा मसाला। आज इस मसाले की शुरुआत करेंगे हॉट एंड स्वीट एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा से, जिन्हें हमने स्पॉट किया एयरपोर्ट पे काफी ट्रेडिशनल लुक में। एक्ट्रेस हर्षिता भट्ट से की हमने बात अबाउट हर अपकमिंग फिल्म इश्क तेरा। जानते हैं कि इस इश्क में क्या है खास। ट्रेलर देख के लोगों को यही लग रहा है कि कुछ हटके लग रहा है, समझ आ नहीं रहा है, बिकॉज जिस तरीके से मैं डायलॉग्स बोल रही हूँ या ये कैरेक्टर्स जितने भी सारे लोग हैं इस फिल्म में, जैसे थोड़े से लगता है कि हैवी पंच एक दो हैं, स्पेशली जब मैं कहती हूँ कि लड़की होना पाप है। और इन टुडेज टाइम जब ये एक बहुत ही सेंसिटिव इशू है, सो आई थिंक पीपल आर अंडरस्टैंडिंग कि एक इंटेंस ड्रामा है, बट देन यू सी द ब्यूटीफुल सॉन्ग्स, इट्स अ लव स्टोरी एंड क्यूरियोसिटी बहुत है, क्योंकि एक स्प्लिट पर्सनैलिटी लड़की है। शी इज़ आई एम प्लेइंग कल्पना एंड लैला। तो कहानी शुरू होती है वाई शी लाइक दैट, एंड बट मोर देन एनीथिंग उसे ये एहसास होता नहीं है, एंड देन फाइनली उसको कैसे पता लगता है दैट शी एक्चुअली इज गोइंग थ्रू इट, बट अदर पीपल सी हर गोइंग थ्रू इट। तो ऐसे लोग व्हेन यू आर सफरिंग फ्रॉम समथिंग लाइक दिस, दे आर नॉट अवेयर ऑफ समथिंग कॉल्ड अ स्प्लिट पर्सनैलिटी। वो उनके लिए तो नॉर्मली होता है, एंड दे डोंट इवन रिमेंबर व्हाट दे डू। द आउटलुक सोशल मीडिया अवार्ड्स की हुई ज्यूरी मीट, जहां पहुंची ट्विंकल खन्ना, गुलपनाग, तन्मय एंड होजे, जहां चर्चा की गई सोशल मीडिया के गुड एंड बैड इफेक्ट्स के बारे में। सुनते हैं डिजिटल क्रिटिक को ट्विंकल कैसे लेती हैं। And I examine it very carefully. Sometimes it is valid and it always tells me something about the world around me or myself, but I'm not going to really listen to somebody who can't even spell my name and calls me Twinkle. I really don't care what they say. गुलपनाग ने बताया कि क्या आसान है सोशल मीडिया से दूर रहना। Quitting is not the answer. Using the medium to meet your objectives and your goals is the answer. And all of us are very clear about what our objectives and goals are. So letting somebody else get the better of you because they are frustrated, lonely, unhappy, depressed, anonymous people is probably not the way forward, in my opinion. Adidas के Alpha Bounce Beyond का हुआ लॉन्च, जहां पहुंचे मुंबई इंडियंस से रोहित शर्मा, कैलन पोलार्ड एंड एक्ट्रेस सियामी खैर। प्रोडक्ट के बारे में रोहित शर्मा से हमने की बात। मैं ये चाह रहा हूँ कि ये शूज़ में वो सारी चीज़ें हैं जो एक एथलीट को ज़रूरत है अपनी गेम को ऊपर लेके जाने के लिए। तो आई थिंक ये जो शूज़ इन्होंने बनाया है, ये शूज़ में वो स्टेबिलिटी है, और ये शूज़ मैराथन और उन रनरों के लिए नहीं है जो 5 किलोमीटर 10 किलोमीटर भागते, जो शॉर्ट और शार्प ट्रेनिंग जो करते हैं उनके लिए, जो ड्रिल्स होते हैं, छोटे छोटे ड्रिल्स होते हैं, क्विक तेज़ी से जो ड्रिल करते हैं ना, वो उनके लिए। तो हमने जो भी पहन के देखा काफ़ी पसंद आया, क्योंकि क्रिकेट में अभी लिमिटेड ओवर्स जो मैचेस चल रहे हैं, T20 मैचेस, उसमें आपको तेज़ी से भागना पड़ता है, बॉल रोकना पड़ता है, बॉल उठकर बॉल फेंकना पड़ता है, जब बैटिंग कर रहे हो रन भागना पड़ता है, तेज़ी से मूव करना पड़ता है। तो ये सब चीज़ के लिए हमें ये सब ये सारे जूते हेल्प करते हैं। तो आई थिंक हमने वो एक्सपीरियंस किया अभी यहाँ पर। अब सुनते हैं कि सियामी को एडिडास का ये कलेक्शन कैसा लगा। इट्स जस्ट अ शू व्हिच इज़ वेरी कंफर्टेबल। जो विड्थ है इसका बहुत ब्रॉड है, तो जिन लोगों के पास ब्रॉड फीट होते हैं उनके लिए इट्स वेरी कंफर्टेबल। मैंने पहली बार एक्सपीरियंस किया है शू को आज, तो इट वाज एक्सट्रीमली कंफर्टेबल। आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू रनिंग इन इट, लुकिंग फॉरवर्ड टू ट्रेनिंग इन इट। और मेरे लिए एक्चुअली ये बहुत ही गुड लुकिंग शूज़ है, तो मुझे तो बहुत पसंद है क्योंकि दे लुक वेरी वेरी गुड एंड आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू रनिंग इन देम। वेब सीरीज डक से डूट का हुआ इंट्रोडक्शन इवेंट, जहां इस वेब सीरीज में सूत्रधार बने रवि किशन भी पहुंचे और मीडिया से की बात। रवि किशन ने बताया कि उनका क्या है रोल। मुझे बहुत अच्छा लगा जब टीम आई एंड दे सेड कि यू हैव टू गिव योर वॉइस, तुम्हें सूत्रधार बनना है। तो लोगों ने मुझे प्रोमोस का दिखाया, मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा। बेस्ट पार्ट है कि बिग एफएम हैज़ प्लान ऑडियो एंड विजुअल बोथ। तो हमारी फिल्म मुक्काबाज आई थी, तो उनको शायद हमारी उसमें साउंड लॉ अनुराग कश्यप ने काफ़ी हमारी आवाज़ का इस्तेमाल किया था। तो वो चाह रहे थे कि ऐसा कुछ रवि किशन टाइप का झोंक हो, उसमें ऐसी आवाज़ हो और सूत्रधार भी हो और वो जानता भी हो लूज़र को, क्योंकि ये कहानी मुझसे भी जुड़ती है। ये कहानी हिंदुस्तान के न जाने अनगिनत से यूथ के साथ जुड़ती है, जहाँ पे परिवार, माता पिता हमेशा लूज़र के, ज़्यादातर लूज़र से ही शुरू करते हैं कि डोंट बी ए लूज़र, डोंट बी ए लूज़र, दैट्स अ पेट वर्ड, यू नो, यू वांट टू बी ए लूज़र, यू नो, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के बीच में लूज़र शब्द इतना कॉमन है और ये प्रोवोक भी करता है और आपको बनने के लिए मजबूर भी करता है। सो मुझे ये थॉट बहुत अच्छा लगा, वेयर सबको देखना है, क्योंकि सबको विनर बनना है, लूज़र का, और ख़ासकर हम हिंदुस्तानी लोगों को, हम लोग बहुत फाइटर टाइप के लोग, यू नो, हम लोग कुछ बनना चाहते हैं, वे
अपनी आइडेंटिटी के लिए हम लोग लड़ते हैं, वी फाइट फॉर आइडेंटिटी। तो ये थॉट बहुत है, नॉट जस्ट कि एक वेब सीरीज़ है और बिग एफएम ने बनाया है और डग से दूर तक आप देखिए, या मैं रवि किशन क्यों आया हूँ। रीज़न था कि मैं इस कहानी का हिस्सा हूँ, मैं इसके साथ रिलेट करता हूँ मेरी लाइफ स्टोरी को। मेरी लाइफ स्टोरी भी कैसी थी, मैं ज़ीरो से अपनी कहानी, और आई एम सेल्फ मेड मैन, यू नो, नोबडी सपोर्टेड, सो मैं बहुत जुड़ा, मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगा ये। वहीं जब रवि किशन से पूछा गया कि क्या डिफरेंस लेकर आया है डिजिटल मीडिया, तो सुनिए रवि किशन ने क्या कहा। आने वाला भविष्य वेब सीरीज़ का बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। मतलब नेटफ्लिक्स टू लेके आप हाउ द यूएस एंड ऑल दिस यूरोपियन बेल्ट्स एंड एवरीथिंग जहाँ शिफ्ट हो रहा है, तो मुझे लगता है 1-2 साल में वेब सीरीज़ एक बहुत बड़ा मार्केट कैप्चर करेगा और यहाँ पे रहेगा, गोना स्टे फॉर लॉन्ग। वेरी बिग इंडस्ट्री, बहुत बड़ी इंडस्ट्री आ रही, बहुत सारे एक्टरों को काम मिलेगा, बहुत लोगों को रोज़गार मिलेगा। सो टेलीविज़न है, फिल्म है, सिनेमा है, रीजनल फिल्में हैं, अब वेब वर्ल्ड आ गया है। सो अमेजिंग, गुड थिंग फॉर इंडिया। बेल मिलने के बाद से ही सलमान खान फिर से काम पर लौट आए हैं। हमने सलमान और रेस 3 की पूरी टीम को स्पॉट किया महेश भट्ट के ऑफिस में। बी नेचुरल की नई रेंज को किया गया लॉन्च, जहां पहुंची शिल्पा शेट्टी और मिलिंद सोमन। सुनते हैं शिल्पा से कि बी नेचुरल्स के बारे में उनका क्या है कहना। They are emphasizing on label reading, so there's nothing to hide when it comes to Be Natural, and that's something that I encourage. प्लीज़ आप जो भी प्रोडक्ट उठाए, लेबल रीड करना बहुत ज़रूरी है। पैक के पीछे देखिए कि इंग्रेडिएंट्स में क्या लिखा हुआ है। और मुझे बहुत खुशी है कि बी नेचुरल एक ऐसा ब्रांड है जो बिलीव करती है इनकरेज करने में इस बात को कि लेबल रीड करना बहुत ज़रूरी है। सो इफ़ यू सी नॉट फ्रॉम कॉन्सेंट्रेट, वैसे तो बहुत सारे जूसेस हैं मार्केट में, लेकिन मैं बहुत गर्व के साथ ये बात कहती हूँ, जब नॉट फ्रॉम कॉन्सेंट्रेट है तो इट्स ओनली बी नेचुरल। वरुण धवन आजकल जोर शोर से अपनी फिल्म अक्टूबर को प्रमोट करने में लगे हुए हैं और इसी सिलसिले में वरुण पहुंचे होटल की किचन के अंदर, जहां शेफ्स के साथ वरुण ने खाना बनाया और की खूब सारी मस्ती। अब करते हैं बाय बाय, पर आप कहीं मत जाइएगा बॉलीवुड इंडस्ट्री की और हॉट खबरों के लिए आप सब्सक्राइब करिए बॉलीवुड क्रंच।